वसल्लम अलैका या हबीबल्लाह। कबे बल माया। वाह वाह सुभान अल्लाह। कह दीजिए आवाज़ बुलंद सुभान अल्लाह। कबे बल माया हिक सोना तू लगने दूजा फेर भी तू माया। वाह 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 सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। हिक सोना तू लगने दूजा फेर भी तू माया। कोई मिसल नहीं ढोल दी यारो, कोई मिसल नहीं ढोल दी, कोई मिसल नहीं ढोल दी। चुप कर मेरे अली थे जान बोलन दी। वाह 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 सुभान अल्लाह माशाअल्लाह जी माशाअल्लाह। तो पढ़ लीजिए सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। पढ़िए ला इलाहा इल्लल्लाह। सबको आता है, सबको आता है कि तौहीद की अमानत, तौहीद की अमानत सीनों में है हमारे, आसान नहीं मिटाना नामो निशा हमारा। जिसको खुदावंद आलम ने जुबान दी है अपने और अपने महबूब के जिक्र के लिए, वो यक ज़बान होकर पढ़ ले। पढ़िए ला इलाहा